अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जानेंगे हम मालूमात और इलाज बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा मरीज परेशान है, जिन लोगों का सांस बहुत ज़्यादा फूल जाता है, थोड़ा सा चलते हैं तो उनका सांस जो है बहुत ज़्यादा फूलता है और बहाल नहीं होता। तो मरीज इतना शिद्दत से सांस लेता है, खींच खींच कर सांस लेता है कि उसका जो है फेफड़े जो है ऐसे लगता है जैसे फट जाएंगे, बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ होती है, परेशान होता है मरीज। तो आज मैं आपको बहुत उम्दा नुस्खा बताऊंगी जो कि मरीज के लिए, मर्द और औरतों और बच्चों के लिए बहुत ही मुफीद है, मगर है छोटा सा कारआमद और बहुत ही फायदेमंद नुस्खा है। आप इस्तेमाल करवाएं और आप दुआ में मुझे याद रखेंगे कि बाजी ने हमें इतना अच्छा नुस्खा बता दिया कि जो कि हमारी ये बहुत बड़ी परेशानी खत्म होगी। तो आइए जानते हैं कि आपने ऐसी कौन सी एक चीज़ है जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी इस बीमारी को दूर कर सकते हैं। जी तो नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की मालूमात वीडियो आपको मिलती रहे। और बेल आइकन को जरूर दबाइए। ये मैं जो है बेल आइकन को दबाएंगे तो आपको सबसे पहले मेरी वीडियो मिलेगी और आप जो है अपने घर में बैठे ही मुफीद नुस्खे हासिल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में जो बहुत ज़्यादा मर्द और औरतें हैं उनके जो है फेफड़ों का मसला बहुत ज़्यादा आ जाता है। जब हमारे गुर्दे सही काम नहीं करते तो पानी फेफड़ों पर चढ़ जाता है, जिससे फेफड़े काम नहीं करते और सांस फूलता है। यही वजह है हमारी सांस फूलने की, जो हमें पता ही नहीं है। तो आपने क्या करना है, दोपहर को और रात के वक्त खाने से 1 घंटा पहले आपने जो है आपने काली मिर्च जो आपके घर में मौजूद है, काली मिर्च का आपने इस्तेमाल करना है। काली मिर्च कम से कम आपने 21 से 22 दाने आपने गिन कर जो है इसके ले लेने हैं, काली मिर्च के दाने। तो ये काली मिर्च की इतनी अफादियत है कि मैं आपको बता नहीं सकती कि इसकी अफादियत इतनी है, अगर मैं बताने लगूँ तो मेरी वीडियो एंड हो जाएगी, मगर इसकी अफादियत कम नहीं होगी। तो आपने क्या करना है, खाने से 1 घंटा पहले 21 से 22 दाने काली मिर्च का कहवा बनाना है। 21 से 22 काली मिर्च के दाने आपने गिन कर लेने हैं और 2 कप पानी में आपने इसको उबाल लेना है। जो पानी आप देख रहे हैं साफ़ और शफाफ पानी, तो इसमें जो है आपने 2 कप पानी लेकर इनको उबालना है, हल्की आंच पर उबालना है। तेज़ आंच नहीं करनी कि जो कि पानी आपका जल्दी से जल जाए और इसकी जो है अर्क जो है इसका पानी में आना चाहिए। ऐसा ना हो कि ये पानी ख़त्म हो जाए और इसकी जो है अफादियत पानी के अंदर ना आए। तो आपने काली मिर्च को उबालना है हल्की आंच पे। जब पानी 1 कप रह जाए तो आपने इसको छानकर फीका ही पी लेना है। चीनी या कोई मिश्री कोई चीज़ इसमें ऐड नहीं करनी है। ना नहायत उम्दा नुस्खा, कितना छोटा सा है मगर इसकी अफादियत इतनी है कि जो दमे के मरीज़ हैं, जो सांस फूलता है, जिन लोगों का फेफड़ों का मसला है या बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम खांसी हो रही है, मौसम चेंज हो रहा है, मट्टी जो गर्दों गुबार सांस के जरिए हमारे अंदर चली गई है, ये उन सब चीज़ों का हल मौजूद है काली मिर्च के अंदर। आपने इसी तरह बनाकर जो है मरीज़ को पानी उबाल कर देना है, जिस तरह मैंने अभी आपको बताया। तो ये फ़ायदेमंद रहेगा। 1 महीना 2 महीने अगर पी लेते हैं इसी तरह ही, तो आपको जो है हमेशा के लिए जो है आपको डस्ट एलर्जी नहीं होगी, आपका सांस नहीं फूलेगा और आपके फेफड़े सही से काम कर पाएंगे। तो ये बहुत उम्दा नुस्खा रहा कि आपके घर में जो चीज़ मौजूद है जिसकी हिफाजत आपको नहीं पता, आज मैंने आपको बता दी कि इतना बड़ा जो है बीमारी का आप इलाज कर सकते हैं घर के अंदर, जो एक छोटी सी चीज़ है जो कि सिर्फ काली मिर्च। देखिए, ये इन चीज़ों का आप इस्तेमाल करें, नेचुरल कुदरती चीज़ों का आप इस्तेमाल करें तो आपको क्यों नहीं फ़ायदा होगा। मज़ीद रहनुमाई के लिए विजिट करें, मेरी वेबसाइट है bajiparveen.com। आज का लाइक टारगेट कम से कम 1000 होना चाहिए और मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट से अपनी राय का इज़हार करना है और मेरे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इस तरह की मालूमात वीडियो आपको मिलती रहे और अपने प्यारों का घर बैठे आप इलाज करते रहें। इस नुस्खे के हवाले से कोई सवाल है या आपको कोई दूसरी बीमारी है तो कमेंट्स करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेंगे। आपकी बहुत मेहरबानी होगी कि आपके फ़ायदे के लिए है, ताकि आपको जो है परेशानियाँ जो घर के अंदर आप जी रहे हैं वो आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। तो आज की छोटी सी बहुत ही अच्छी बात भी याद आ रही है। बहलूल से किसी ने पूछा कि कब्रिस्तान में क्यों बैठे हो? बहलूल ने जवाब दिया, मैं इनके साथ बैठा हूँ जिनकी तरफ से मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुँचती, अल्ज़ाम नहीं लगाते, हसद नहीं करते, झूठ नहीं बोलते, ताना नहीं करते, ख़यानत नहीं करते। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब मैं यहाँ से उठकर चला जाता हूँ तो पीठ पीछे मेरी गीबत नहीं करते। तो आप इन सब बातों को छोड़कर जो है सच बोलें, अच्छे काम करें और जो है मेरे नुस्खों को जो मैं बताती हूँ आगे शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी जो है फ़ायदा हासिल कर सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, सच बोलने की आदत डालिए, बच्चों को भी सच बोलने की आदत डालिए, घर में बरकत होती है और जो है बीमारियाँ दूर होती हैं। तो ठीक है, आपने भी इस बात पर अमल करके हमेशा के लिए अपनी बीमारी को दूर करना है। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।